नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूंगा बेस्ट हेयर ड्रायर अंडर 1500 रुपीज़, 1500 रुपये से कम कीमत में बढ़िया हेयर ड्रायर। दोस्तों, 1500 रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया हेयर ड्रायर है हेवेल्स ब्रांड का। हेवेल्स HD 3171 हेयर ड्रायर की अभी की कीमत है मार्केट में 1190 रुपये। 1500 रुपये से कम कीमत में यह हेयर ड्रायर वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शंस है मार्केट में। दोस्तों, हेवेल्स ब्रांड के इस बढ़िया हेयर ड्रायर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ आपको इस बढ़िया हेयर ड्रायर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं हेवेल्स ब्रांड के इस बढ़िया हेयर ड्रायर के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। हेवेल्स ब्रांड का यह बढ़िया हेयर ड्रायर आता है 16 वाट पावर सिस्टम के साथ। इसमें दिए गए हैं 3 हीट लेवल्स और साथ ही इसमें है कोल्ड एयर शॉट के भी फीचर। इसके अलावा इसमें है ओवरहीट प्रोटेक्शन। इसके टेम्परेचर लेवल्स हैं 0 फॉर ऑफ, 1 फॉर कोल्ड, 2 फॉर वार्म एंड 3 फॉर हॉट। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं हेवेल्स ब्रांड के इस बढ़िया हेयर ड्रायर के बिल्ड फीचर्स। इसके पावर कॉर्ड की लेंथ है 1.8 मीटर। सामान्यतः सभी हेयर ड्रायर के पावर कॉर्ड की लेंथ होती है 1.6 मीटर। तो इसका पावर कॉर्ड लंबा है और इसीलिए इस हेयर ड्रायर को इस्तेमाल करना बहुत आसान है। बालों को छोटे छोटे भाग में बांटकर सुखाने के लिए इसके साथ है कंसंट्रेटर और साथ ही इसमें दिए गए हैं एक हैंगिंग लूप, इस्तेमाल के बाद इसको ड्रेसिंग टेबल की हुक में टांगने के लिए। यह फोल्डेबल है तो यह आपके ट्रेवल सूटकेस में कम जगह लेगा और एक छोटे ड्रॉअर में भी फिट हो जाएगा। इसका टोटल वेट है 356 ग्राम्स। दोस्तों, 16 वाट पावर कैपेसिटी वाला हेवेल्स ब्रांड का यह बढ़िया हेयर ड्रायर उचित कीमत में मिल रहा है। अभी सामान्य इस्तेमाल के लिए यह हेयर ड्रायर बेस्ट है। यह बालों को जल्दी सुखाता है, अच्छे से सुखाता है और बिना नुकसान पहुंचाए सुखाता है। चूंकि यह हेवेल्स ब्रांड का प्रोडक्ट है तो इसकी बिल्ड क्वालिटी शानदार होगी, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन 1200 रुपये की कीमत में मिल रही इस हेयर ड्रायर को खास बनाता है इसका प्रीमियम डिजाइन। परफॉर्मेंस के साथ साथ मुझे इस हेयर ड्रायर का डिजाइन भी बहुत पसंद आया। तो बढ़िया परफॉर्मेंस और एलिगेंट डिजाइन के कारण हेवेल्स ब्रांड का यह हेयर ड्रायर एक बढ़िया विकल्प है 1200 रुपये में। दोस्तों, हेवेल्स HD 3171 हेयर ड्रायर को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।